तो दोस्तों आज सभी को बताने जा रहे हैं कि कीबोर्ड में आवाज़ कैसे लगाएं। जैसे आप लोग देखिए अभी कुछ भी टाइप कर रहे हैं तो आवाज़ साउंड नहीं आ रहा है। साउंड नहीं आ रहा है तो इसके लिए आप लोग को सबसे पहले यहाँ से इसी में आना है। इसी में आने के बाद कीबोर्ड पे सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ सेटिंग है, देखिए इस प्रकार का ये सेटिंग है। सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे ये पर ये देख रहे हैं प्रेफरेंस, इस पे टैप करना है। टैप करने के बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे चलाना है। तो ये देख सकते हैं साउंड, ये देख रहे हैं, ये देख रहे हैं आप लोग, ये साउंड साउंड पे इनेबल कर लेना है इसको और वॉल्यूम को बढ़ा देना है। जैसे देखिए अब देखिए टाइप करके आप लोग को दिखाते हैं। देखिए वॉइस आने लगा, साउंड आने लगा। तो इस प्रकार से आप अपना किसी भी फोन में साउंड इनेबल कर सकते हैं।